हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। ये देखो, ये धून कंपनी का 500 वाट है, ए क्लास बूस्टर है। ये एम्पलीफायर पीए एम्पलीफायर, इसमें ए जोन में, ए चैनल में नो ऑडियो की प्रॉब्लम थी, नो ऑडियो की समस्या थी। हमने इसका ऑडियो बनाया ए जोन में। हम आपको इसका वोल्टेज मेजर करके बताते हैं आपको। पहले तो ऑडियो सुनाते आपको। देखो ए जोन, ऑडियो ओके आ रहा है। अभी हमने काम वर्क किया इसमें। देखो, हम आपको वोल्टेज मेजर कराते हैं। मल्टीमीटर है ये, तुम्हारा बाइसिंग 20 पे सेट किया। देखो, बिल्कुल परफेक्ट 0.50 बाइसिंग। तो इसका हम कलेक्टर वोल्टेज मेजर करते हैं। कलेक्टर वोल्टेज मेजर 35। मीटर में तो नहीं दिखाएंगे आपको, क्योंकि एसी आता है उसमें। वैसे दूसरे चैनल का सेम है। देखो, हम इसमें ऑर्डर परफेक्ट हो गया अपना एम्पलीफायर रिपेयर। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।